वेलकम फ्रेंड्स, मैं रहमत आज आप लोगों को कुछ ऐसे होम्योपैथिक मेडिसिन के नाम बताने वाली हूँ जो कि छोटे बच्चों के सर्दी, खांसी, बुखार यानी कि कोल्ड, कफ एंड फीवर में काफ़ी असरदार साबित हुई है। अक्सर लोग सर्दी, खांसी और बुखार में छोटे बच्चों को एलोपैथिक मेडिसिन देना पसंद करते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते हैं कि एलोपैथिक मेडिसिन बच्चों के इम्यून सिस्टम को वीक कर देता है, जिससे कि वो बीमारी उनमें बार बार होती रहती है। लेकिन होम्योपैथिक ऐसा नहीं है, वो इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाकर ही किसी भी बीमारी को ठीक करता है और वो बीमारी हमेशा जड़ से ठीक हो जाती है, आराम से ठीक हो जाती है। मैं इन सारी मेडिसिन को 1.5 साल से यूज़ कर रही हूँ अपनी बच्ची पर और उसका असर काफ़ी अच्छा रहा है। मैंने डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करा कर लिया है। आप भी जब भी यूज़ करें तो एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो आइए हम लोग जानते हैं उन सारे मेडिसिन के नाम। तो आइए जानते हैं सर्दी के लिए दवा, कोल्ड मेडिसिन इन होम्योपैथी। अगर आपके बच्चे को छींक आ रही है, बार बार स्नीजिंग उसे हो रही है, तो आप उसे आर्सेनिक दे सकते हैं। छींक के साथ अगर बच्चे के नाक से हल्का पानी चल रहा हो तो आप उसे नाइट्रम मून या सबडीला दे सकते हैं। उसके साथ साथ अगर बच्चे को सर्दी काफ़ी गाढ़ी हो गई है, बहुत ही थिक डिस्चार्ज है, नाक बंद सा हो रहा है, तब आप बच्चे को दे सकते हैं एलियम सेपा। और उसके साथ साथ नाक बंद हो गया है, बच्चा सांस नहीं ले रहा है, दूध नहीं पी रहा है, तो आप वैसे बच्चे को दे सकते हैं अमोनियम कार्ब। ये सारी मेडिसिन आप 30 पोटेंसी की दें। 30 पोटेंसी सबसे लोअर पोटेंसी मानी जाती है और वो छोटे बच्चों के लिए ही होती है। इस तरह की छोटी छोटी गोलियां आप 4 से 5 गोलियां बच्चे के मुंह में डाल दीजिए हर 1 से 2 घंटे के इंटरवल पे। अब हम लोग जानते हैं खांसी के लिए दवा, यानी कि कफ के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन। कफ 2 तरह की होती है, ड्राई कफ, मॉइस्ट कफ, सूखी खांसी या गीली खांसी। अगर आपको सूखी खांसी है तो आप लें ब्रायोनिया या इपिकॉक। दोनों मेडिसिन ही अच्छी है इसके लिए। अगर आपकी खांसी मॉइस्ट है, गीली खांसी है, तो आप एंटिम टार्ट लें। ये आपके कंजेशन, कफ जो भी आपके सीने में फंसा हुआ है उसको बहुत ही आसानी से निकाल देगा। आप छोटे बच्चे को आराम से इसे दे सकते हैं। वही उसी तरह से इस तरह की छोटी छोटी गोलियां 4 से 5 गोलियां हर 2 घंटे के या 1 घंटे के इंटरवल पे दें छोटे बच्चे को 30 पोटेंसी। आइए हम लोग जानते हैं फीवर के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन। फीवर के लिए बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन बच्चे के लिए है बेलाडोना और एकोनाइट। अगर आपका बच्चा 0 से 24 मंथ का है, यानी कि अभी पैदा हुआ से लेकर 2 साल तक का है, तो ये सारी मेडिसिन बहुत ही असर करेगी। 30 पोटेंसी की दवा दें और 4 से 5 गोली इस तरह की बच्चे के मुंह में डाल दें और हर 1 से 2 घंटे पर फीवर उतर जाने पर इसे रोक दें। और एक सिरप है जिसका नाम है फीवो एड सिरप, बैक्सन कंपनी की, आप वो भी दे सकते हैं। अगर मेरी ये सारी बातें आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।